दोस्तों, डोगेश बता रहा था कि बनारस की कुल्हड़ चाय बड़ी फेमस है। अब आप कमेंट में बताओ मुझे क्या ट्राई करना चाहिए। भाई चाय में अदरक ज्यादा डालना। इंसान कहते हैं बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। अरे भाई बंदर सब जानता है गुरु। चाय छोड़ो, बनारस की ठंडाई ट्राई करो। अब अगर मैं उड़ जाऊं ना तो जिम्मेदार आप लोग होंगे। दोस्तों, पूजा वाला लड्डू था पर कंट्रोल नहीं हो पाया। अब पंडित जी पीछे पड़ गए हैं। दोस्तों, इधर थोड़ा मैटर हो गया है। मुझे लग रहा है शायद मैं भी एक इंसान ही हूं।